हम लाख छुपाए प्यार हम लाख बेटी जाओ जल्दी से मेरे लिए खाना लेके आओ। पता चल जाएगा लेकिन छुप मिलने से, लेकिन छुप के मिलने से मजा तो आए। बेटी लगता है घर में बिल्ली घुस गई है, जाओ जल्दी से लाइट लेके आओ। छुप के मिलने से मिलने का मजा तो आएगा।